हाँ अभी आदत नहीं है ना। ऑफ पे कर ले, सामने कर ले, उधर नीचे तेज कर सकते, तेज कर ले। हाँ सही। ऑफ पे कर ले ना, ऑफ पे कर ले, ऑफ पे, ये ऑफ है। जब वो ऐसे हो गया कि वो बैन लग गई। थोड़ी सी पीछे डबल, ये सही। कैनस अलग अलग है, जैसे वो अलग अलग खेल रहे हैं, तो पता ही चलता बेटी कैनस आएंगे, बेटी हार्ड आएंगे। ओए इतना क्यों मार रहा है? वेट तो कर ले, चल। टांग में मार रहा है, ये बोला यार टांग में ना करा। ऊपर नहीं, नीचे ही है। ये ऊपर दिया है ना, ये काम खराब कर रहा है। Well catch. Well catch. मैं नीचे दे रहा कैच हो ज़्यादा नीचे। उस मार पे गया जाए। हाँ मैं इधर दे रहा तो हो ये ज़्यादा।
होली ठीक भाई। स्लो कहता ड्रॉप कर दिया।